ये जो नान खाने का सिलसिला है ये माशाल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सलातोस्सलाम के दौर से शुरू है, जब हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने बहुत खूबसूरत शायर लिखे कि वाहसन मिनका लम तरफत आईनी वाजमल मिनका लम तलिद निसाउ खुलिक्त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐब कअन्नक क़द खुलिक्त कमा तशाउ। हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु अर्ज़ करते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहसन मिनका लम तरफत आईनी, किसी आंख ने आप जैसे कभी देखा नहीं है। وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء اور کسی مائی نے کبھی آپ جیسا پیدا نہیں کیا۔ خلقت مبرعا من كل عيب اب بے عیب ہیں بے مثل ہیں بے مثال ہیں کأنك قد خلقت كما تشاء اور ہمیں ایسے بچا ہے کہ جیسے خدا نے آپ سے پوچھ کر آپ کو بنائے ہیں۔ انشاءاللہ اب ہم دعوت دیتے ہیں ہمارے نوجوان اس قابل دین جناب علامہ محمد نثار شفیع کو جو انہوں نے تشریف لے کر آئے ہیں اور ماشاء اللہ جو درس نظامی ہم بن گئے اور ماشاء اللہ اس کوشش یہ جو ماشاء اللہ جتنے بھی پڑھنے والے تھے ماشاء اللہ سب نوجوان تھے اور ہمارا کوشش ہماری کوشش اور کاوش یہی ہے کہ نوجوان موٹیویٹ ہوئے نوجوان جو ہیں وہ آگے آئیں وہ بھی حضور کی نعتیں پڑھیں وہ بھی حضور کی بارگاہ میں اپنے نذرانے پیش کریں۔ تو میں دعوت دیتا ہوں جناب علامہ محمد نثار شفیع صاحب کو کہ وہ حضور کی بارگاہ میں نثر کی صورت میں اپنا نذرانے کی عقیدت پیش کریں۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا، صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ سبحان اللہ، پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله۔ كتاب فطرت کے سر ورق پر، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، سبحان اللہ، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا، یہ زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، یہ زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، یہ محفل گم فقا مسجدی اگر وہ شاہ ہم نہ ہوتا۔ یا صاحب الجمال و یا سجد البشر من وجهك المنير لقد نفر القمر لا يمكن الصناء كما كان حقه بعد الصدا بزرگ تو ہے قصہ مختصر۔ اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد و ثنا اور حضور رحمت دعا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ رقدس میں درود شریف پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام حضرت علامہ مولانا بلال خان صاحب اور حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں قبلہ داؤد بھائی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اتنی خوبصورت محفل سجائی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے گھر میں اور برکت عطا فرمائے۔ جو آیت مبارکہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی اس میں رب تعالیٰ نے فرمایا، تحقیق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مومنوں پر احسان فرمایا کہ ان میں اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو محفوظ فرمایا۔ ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دنیا میں تشریف آنے سے قبل ہر طرف ظلم ہی ظلم تھا، اندھیرا ہی اندھیرا تھا، کفر ہی کفر تھا، شرک ہی شرک تھا، مگر ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دنیا میں تشریف آنے سے ہر طرف بہار آ گئی، عدل و انصاف کا اجالا پھیلا، علم و آگاہی کا سویرا طلوع ہوا،
और हर तरफ नूरों निकलने की बारिश होने लगी। हाजिर मोहतरम, अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें करोड़ों नेमतें अता फरमाई मगर किसी चीज़ का एहसान नहीं दिलाया। अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें देखने के लिए आँखें अता फरमाई, सुनने के लिए कान अता फरमाए, सोचने के लिए दिमाग अता फरमाया, चलने के लिए पाँव अता फरमाए मगर किसी चीज़ का भी एहसान नहीं दिलाया। मगर जब महबूब की बात आई तो रब तआला ने कहीं फरमाया यासीन, कहीं पर फरमाया ताहा, कहीं पर फरमाया ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद वा अंतहिल्लुम बिहाज़ल बलद, कहीं पर फरमाया वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, कहीं पर फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल्आलमीन, कहीं पर फरमाया वमा रमैता इज़ रमैता वलकिन्नल्लाहा रमा, मगर जब एहसान दीवाने की बारी आई तो रब तआला ने फरमा दिया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इस दुनिया में तशरीफ़ आवर जिस अरब बाप के घर में बेटी पैदा होती थी तो उसका मुंह स्याही से छा जाता था कि मेरे घर में भला बेटी भी पैदा हुई है। वो उस बेटी को जिंदा दरबार कर देता था। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की दुनिया में तशरीफ़ आवर से कबल जो माँ बेवा हो जाती थी तो उसको बेटा बाजार में दो टके के लिए बेच जाता था। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवर से कबल स्याहफाम गुलामों पर तशद्दुद ज़ुल्म और सितम की इंतहा की जाती थी, मगर जब हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए तो वो बेटी जिसको बाप का जिंदा दरबार कर देता था उसको रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की रहमत बना दिया। वो माँ जिसको बेवा होने पर बेटा बाजार में दो टके के लिए बेच जाता था उस माँ के कदमों के तले रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने जन्नत रख दी। और स्याहफाम गुलामों पर उनमें से जिन पर तशद्दुद ज़ुल्म और सितम की इंतहा की जाती थी हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने काबे की छत के ऊपर चढ़ा दिया। एक मौके पर रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत बिलाल को काबे के ऊपर चढ़ाकर हुक्म दिया कि बिलाल आज़ान दो, बिलाल आज़ान दो, तो हज़रत बिलाल कुछ देर के लिए खामोश खड़े रहे। हज़रत बिलाल कुछ देर के लिए खामोश खड़े रहे तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिलाल मैं तुम्हें अज़ान देने का हुक्म दिया तुम क्यों नहीं अजान दे रहे। हज़रत बिलाल ने हाथ जोड़कर अर्ज़ किया कि मेरे करीम पहले जब मैं अजान देता था तो मैं काबे की तरफ मुंह करके अजान देता था, आज आपने मुझे काबे की छत के ऊपर चढ़ा दिया, मैं किस तरफ मुंह करके अजान दूं। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिलाल मेरी तरफ मुंह करके अजान दो। आला हज़रत ने फरमाया हाजियो आओ शहंशाह का रोजा देखो, हाजियो आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके अब काबे का काबा देखो। हाजिरीन मोहतरम, आज तरह तरह की मूवमेंट चल रही है, ब्लैक लाइव्स मैटर के हवाले से मूवमेंट चल रही है, रेसिज्म के खिलाफ जंगें लड़ी जा रही हैं, किताब कलम और सोशल मीडिया की मदद से रेसिज्म के खिलाफ जंगें लड़ी जा रही हैं और हम उन सब की हिमायत और सपोर्ट कर रहे हैं। जो भी जंग रेसिज्म के खिलाफ लड़ी जा रही है हम उन सब जंगें की सपोर्ट करते हैं, मगर याद रखिएगा 1500 साल पहले हमारे भाई आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत बिलाल को काबे की छत के ऊपर चढ़ाकर सारी इंसानियत को ये पैगाम दे दिया था कि किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं, किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं और ना ही किसी अरबी को किसी अजनबी पर सिवाय ईमान के। हाजिर मोहतरम, हमारे भाई आका अलैहिस्सलाम ज़िंदगी के हर फील्ड में हर मैदान में हमारे लिए एक नमूना और रोल मॉडल है। बाप की हैसियत से भी नमूना है, कायद लीडर टीचर दोस्त भाई की हैसियत से भी नमूना है। अलगर्ज हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक एक लम्हा, एक एक लम्हा उस चमकते हुए हीरे की तरह है, जिसको जिस तरफ से देखे वो चमकता ही नजर आता है। आला हज़रत ने फरमाया था चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह अल्लाह अकबर नारे रिसाए या रसूलल्लाह माशाअल्लाह। ये थे हमारे शफी जो हुज़ूर की बारगाह में अपना नज़राना अकीदत पेश कर रहे थे, तो क्या खूबसूरत अंदाज में उन्होंने हुज़ूर की हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुतल्लिक एक बहुत बड़े आलिम गुजरे थे और उनका नाम था, जैसे आपने रेसिज़्म की बात चली थी, उनका नाम था क़ादी याद। क़ादी याद ने एक किताब लिखी जिसका नाम था अशफा, यानी शिफात वाली किताब।
तो अगर इसके बारे में आप सोचिए, जब हम कोई मादा होता है हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह उनको शिफा अता फरमा, या अल्लाह, या किसी से जब हम मुखातिब होते हैं हम उनको कहते हैं कि अल्लाह ताला आपको शिफा अता फरमा, तो ये सोच में आता है कि ये किताब अशिफा के नाम से, और इसका मतलब क्या है, शायद ये उस चीज़ की किताब होगी, मतलब मेडिसिन के बारे में किताब होगी, शायद ये हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से जो हुज़ूर ने मेडिसिन तौर पर हमें बताया, शायद इसके बारे में होगी। लेकिन ये जो किताब है अशिफा, ये बिल्कुल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में है, और ये जो अकादियात हैं उन्होंने इसलिए इसका नाम ऐसे रखा क्योंकि जैसे आप कह रहे थे रेसिज्म की बीमारी है सोसाइटी के, जितने भी बीमारी हैं, जितने भी इलनेसेस हैं सोसाइटी में, हाउ मेनी एवर इलनेसेस दे आर इन सोसाइटी, उन सब का इलाज और सोल्यूशन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और इसलिए इस किताब के मुसन्निफ ने किताब का नाम अशिफा रखा, यानी कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोसाइटी के हर एक मसले मसाइल के लिए शिफा है। उनकी ज़िंदगी में, उनके अमल में, हुज़ूर पाक के इल्म में हमें क्या मिलता है, हमें शिफा मिलती है, अपने आप के लिए शिफा मिलती है। और इमाम बुसीरी रहिमहुल्लाह जब वो कसीदा बुद्दा शरीफ लिखते हैं कि मौलाए सल्ली व सल्लम दाइमन अबदा, इमाम बुसीरी रहिमहुल्लाह एक दिन ये कसीदा लिखकर आराम फरमाते हैं और उनको फादिश का अटैक है। इमाम बुसीरी रहिमहुल्लाह जब सोते हैं ख्वाब देखते हैं और उस ख्वाब में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाकर इमाम बुसीरी को कहते हैं कि ए बुसीरी, जो आपने वो कसीदा लिखा था वो तो सुनाओ। तो इमाम बुसीरी रहिमहुल्लाह ने वही कसीदा सुनाया और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना पसंद आया कि हुज़ूर पाक ने अपनी चादर मुबारक अता की इमाम बुसीरी को। चादर मुबारक अता कर इमाम बुसीरी रहिमहुल्लाह सुबह उठते हैं, सुबह उठकर अपने बदन की तरफ देखते हैं और देखते हैं वही चादर उनके ऊपर है, और जो फारूस का अटैक हुआ था इमाम बुसीरी को वो देखते हैं कि मुझे मुकम्मल तौर पर शिफा आ गई थी। तो ये है हुज़ूर की सुन्नत, ये है हुज़ूर की सुन्नत, ये है हुज़ूर की ज़िंदगी, ये है हुज़ूर की सीरत। जब हम हुज़ूर की सीरत को पढ़ते हैं, हुज़ूर की सीरत पर अमल करते हैं, हुज़ूर की नाते पढ़ते हैं, हुज़ूर की नाते को सिर्फ पढ़ना नहीं है पढ़ कर उनके ऊपर अमल भी करना है, पढ़ कर हुज़ूर के पास हुज़ूर के साथ एक रिश्ता एक कनेक्शन बनाना है, उस कनेक्शन को मजबूत कर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर एक दीन व सुन्नत पर हमने अमल करना है।